नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउंड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि बड़े बड़े यूट्यूबर जो हैं अपने वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट का यूज़ करते हैं, जिससे उनका वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और प्रोफेशनल लगता है देखने में। और मैं भी अपने वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट यूज़ करता हूँ, जो कि मेरे वीडियो में आप लोग देखते ही होंगे। तो आपको आगे देखने को मिलेगा मैं आपको इस वीडियो में कौन कौन से साउंड इफ़ेक्ट देने वाला हूँ। उस सभी साउंड इफ़ेक्ट आपको इसी वीडियो में देखने को मिलेगा। तो आप उस साउंड इफ़ेक्ट को कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं जानेंगे इसी वीडियो में। तो वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा। और मैंने टेलीग्राम पे एक चैनल बनाया है, आप लोग उस चैनल को ज्वाइन कीजिए। आपको वहाँ पे सभी साउंड इफ़ेक्ट के लिंक देखने को मिल जाएगा। आप वहाँ से उसको डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। और पूरे यूट्यूब पर आपको वो साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड करना है कोई नहीं बताएगा। तो वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करें, और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।